दिन क्यों ढलता है रात क्यों आती, मेरी जुबान पर उसकी बात क्यों आती। दिन क्यों ढलता है रात क्यों आती है, मेरी जुबान पर उसकी बात क्यों आती है। और बात प्यार मोहब्बत शादी तक हो तो सही भी, न जाने मोहब्बत के बीच ये जात क्यों आती है। शेर देखेगी, जमाने के ताने पसंद आने लगे, दर्द भरे गाने पसंद आने लगे। जमाने के ताने पसंद आने लगे हैं, दर्द भरे गाने पसंद आने लगे हैं। और नए रिश्तों को तो आजमा कर देख लिया हमने, अब कुछ लोग पुराने पसंद आने लगे हैं। बेहद शुक्रिया। कि ये झूठ है पर इसे हर दफ़ा लिखूंगा मैं, पढ़ सके ये ज़माना सारा इतना सफ़ा लिखूंगा। तुम बदले थे ये कब से सुन रही है दुनिया, आज इस नज़्म में खुद को बेवफा लिखूंगा। तुमने मनाया होगा मैं ही नहीं माना शायद, तुम्हें तो आता था मुझे ही नहीं आया निभाना शायद। तुम तो चाहती थी हम जन्म जन्म के लिए एक हो जाएं, मैं ही नहीं चाहता था तुमको पाना शायद मैंने ही प्यार नहीं किया होगा, तुमने तो किया था पर मैंने ही प्यार नहीं किया होगा। चल सारी गलती मेरी है आज कबूल करता हूँ, रोज़ाना तुझे याद करके वक्त फिजूल करता हूँ। अब इन आँखों को तेरा इंतज़ार नहीं है, नहीं ऐसा नहीं कि तुझसे प्यार नहीं, बस फिर से तुझे पा सकूं इतनी मेरी औकात कहाँ। तुझ में तो है जान पर मुझ में वो बात खैर अपनी शादी का बुलावा देना मैं आऊँगा ज़रूर, एक ही निवाला सही पर खाऊंगा ज़रूर। आखिर कब तक आंसुओं से पेट भरता रहूँगा, ऐसे कब तक तुझे याद करता रहूँगा। उस दिन सबके सर पर सहरे देखूंगा मैं, पूरी रात रुककर सातों फेरे देखूंगा मैं। वो 7 वचन जब लोगी तुम, ईश्वर की कसम जब लोगी तुम, तुम्हारी आंखों में शर्म देखनी है मुझे। उस आग की लपटें भी चीख उठें, अग्नि इतनी गर्म देखनी है मुझे। उस दिन के बाद हर रात में नाचूंगा मैं, जिस दिन तुम्हारी बारात में नाचूंगा मैं। कोई पूछेगा कि रुखसती के वक्त ये आंखों में आंसू क्यों नहीं, मैं हंस कर कह दूंगा मेरे महबूब की शादी है, मैं नाचूं क्यों नहीं। कि फिजाएं हसीन थी हवाओं में रवानी थी। ये लड़कियों को अक्सर शिकायत रहती है, सर आप लड़कियों की तरफ से नहीं लिखते, उन्हीं के लिए, क्योंकि हर बार लड़कियां ही नहीं होती ना। तो फिजाएं हसीन थी हवाओं में रवानी थी, मोहब्बत में मेरी भी बड़ी प्यारी सी कहानी थी। एक सोच खाए जा रही है आज भी मुझको, मैं कैसे किसी के प्यार में इतनी दीवानी थी। मैं कैसे किसी के प्यार में इतनी दीवानी थी, दीवानी जिसे तेरे अलावा कुछ नज़र नहीं आता था। मैं इतनी पागल थी जिसे ज़रा भी सब्र नहीं आता था तो वो सुकून जब तेरी बाहों में होती थी, अनसुनी की गई सिसकियाँ जो मेरी आहों में होती थी। तुझे क्या पता मैं कैसे मिलने आती थी तुझसे, तुझे क्या पता कितनी परेशानियाँ राहों में होती थी। पर सभी अड़चनों को तेरे साथ पार करती थी मैं, अरे पागल तुझसे बहुत प्यार करती थी। इतना प्यार कि तेरे साथ भाग जाना भी मुझे सही लगता था। सभी दुश्मन लगते थे, एक फ़कत रास्ता वही लगता था। अपने सारे दर्दों को लटकाकर साखों पर रखा, तेरी सारी ही बातों को सराखों पर रखा, और आँखों पर रखा सारे ख्वाबों को सजाकर, दुनिया से छुपाकर दुनिया से बचाकर। अब सजने संवरने का भी कोई शौक़ नहीं रहा, दोबारा बिखरने का भी कोई शौक़ नहीं रहा। पर मैं ना चाहते हुए भी तेरी बातों में आ जाती हूँ, कितनी बेशर्म हूँ अकेले रातों में आ जाती हूँ। मैं ना चाहते हुए भी तेरी बातों में आ जाती हूँ, कितनी बेशर्म हूँ अकेले रातों में आ जाती हूँ। पर तू भी तो मेरे इतना करीब आकर बोलता था, आँखों में आंसू लाकर बोलता था, ज़िंदगी भर साथ रहेगा कहता था ना तू, और तो और मेरी कसम खाकर बोलता था। अब बेवजह ही तुझे हर किसी पर भड़कता देखती हूँ, मेरे बिन
मैं रेलगाड़ी के तीसरे डब्बे में 7वीं खिड़की पर बैठकर बाहर झाँकते हुए मेरे साथ चल रही उन दोनों पटरियों को बहुत देर से ताक रहा था। और वो चांद जिसने पूरे सफ़र में मेरे साथ छुपन छुपाई का खेल खेला, कभी बादलों के पीछे छिप रहा था, कभी उन्हीं के पीछे से झांक रहा था। देखते ही देखते मैं उस सोच की इतनी गहराई में उतर चुका था कि अब वो दो पटरियां मुझे साथ चल रहे दो हमसफ़र की तरह लग रही थी, और उनकी ज़िंदगी भी ज़िंदगी के पूरे एक सफ़र की तरह लग रही थी। जिस सफ़र में उन्होंने साथ जीने मरने की कस्में खाई हों, कभी अलग ना होने के वादे किए हों, और जो कभी अलग होने का ख्याल भी मन में आया तो अचानक याद आए कि इतनी बड़ी रेलगाड़ी हमारे अलग होने से पलट जाएगी, और साथ ही बर्बाद होंगी उसमें बैठी कई ज़िंदगियाँ। तो यानी कि कई ज़िंदगियों को, कई जिम्मेदारियों को अपने कंधे पर उठाकर एक साथ चल रहे उन दो हमसफ़र के ही एक फैसले पर टिकी है कई लोगों की ज़िंदगी। जैसे जैसे मेरा सफ़र बीत रहा था, मेरी सोच भी उतनी ही गहराई पकड़ रही थी। ये ख्यालों की ज़िंदगी एक अजगर बनकर मुझे और कस के जकड़ रही थी। मैंने उन पटरियों को धूप में जलते देखा, पत्थरों में पलते देखा, मुश्किलों से निकलते देखा, कभी कभी फिसलते देखा, मगर मजाल है कि एक दूजे से अलग होने का नाम भी ज़ुबान पर आए। जैसे जैसे गाड़ी अलग अलग जंक्शन पर रुक रही थी, मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। इस सफ़र को मैं इतनी गहराई से इसलिए भी जी रहा था क्योंकि इस सफ़र को मुझे भुलाना नहीं था। धीरे धीरे करके उन दो पटरियों ने ज़िंदगी की जाने कितनी ही मुश्किलों को, कितनी ही मंजिलों को एक साथ पार किया। मंजिल तक पहुंचने से पहले तक एक दूसरे से दूर किया, पर अचानक से मेरी नज़र एक तीसरी पटरी पर पड़ती है जो बहुत देर से उन दोनों पर घात लगाए बैठी है। पास आती है, बहलाती है, पूछती है कि नाराज़ है तू, क्या दिल पर कोई बात लगाए बैठी है। ज़रा सी नाराज़गी को मानो एक सहारा सा मिल जाता है, डूबती हुई कश्ती को जैसे किनारा सा मिल जाता है, तो बस फिर उसी का हाथ पकड़कर उसी की राह को अपना माने ऐसे साथ चल देती है जैसे पीछे कुछ छूट ही नहीं है। इतनी सच्चाई से दोनों अपने अपने हमसफ़र को फिर वही वादे करते हैं जैसे पिछला कोई छूट ही नहीं रहा। तो मैं क्या ये मान लूँ कि मोहब्बत का ये सफ़र जिसके साथ शुरू हुआ है ज़रूरी नहीं मंजिल उसी के साथ हासिल हो, या फिर ये मान लो कि इंसान मोहब्बत ही तब करे जब वो इतना काबिल हो कि उसकी मोहब्बत में इतना तो जोर होना चाहिए कि पाँव में बंधी सारी ही जंजीरें पिघल जाएं। हम सफ़र ज़िंदगी भर एक ही रहे, मंजिलें बेशक लाखों बदल जाएं। चुपके से पास आता है रातों में एक चेहरा बहुत सताता है रातों में। चुपके से पास आता है रातों में एक चेहरा बहुत सताता है रातों में। वो सारा दिन खामोशी से बस मेरी सुनता है, सुनकर फिर अपनी सुनाता है रातों में। शुक्रिया। सुनकर फिर अपनी सुनाता है रातों में। वो शराब तो छूने तक नहीं देता मुझे, वो शराब तो छूने तक नहीं देता मुझे, सिर्फ अपनी आंखों से पिलाता है रातों में, सिर्फ अपनी आंखों से पिलाता है रातों में। और घर वाले यही सोचकर परेशान रहते हैं आजकल, घर वाले यही सोचकर परेशान रहते हैं आजकल, ये लड़का जाने कहाँ जाता है रातों में, ये लड़का जाने कहाँ जाता है रातों में। सारा दिन बेशक रूठा रहे मुझसे, सारा दिन बेशक रूठा रहे मुझसे, बड़ी मोहब्बत से फिर मनाता है रातों में, बड़ी मोहब्बत से फिर मनाता है रातों में। दिन भर जिसे याद करके सांस ली हमने, दिन भर जिसे याद करके सांस ली हमने, फिर उसी का ना होना हमें खाता है रातों में। ये वहम है सबको कि अब हम साथ नहीं, ये वहम है सबको कि हम साथ नहीं, हमारा तो एक अलग ही नाता है रातों में। और मक्ता देखें कि लेखक रंग अपने गज़लों में तेरा नाम लिखता है, लेखक रंग अपने गज़लों में तेरा नाम लिखता है, लिख कर फिर उसे मिटाता है रातों में। इन काली अंधेरी रातों में तुझे बेहद याद करता हूँ। मैं अक्सर अकेले तन्हा सा खुद से ही बात करता हूँ। जब खुद से ही बात करता हूँ तो लोग पागल आवारा समझते हैं, कुछ लोग मेरे लिखने से मुझे बहुत नकारा समझते हैं, पर मैं समझता हूँ कि वो समझते हैं क्या, जो बरसते हैं वो गरजते हैं क्या। मैं बरसता हूँ हर रोज़ आँखों से अपनी, गरजता हूँ रोज़ाना बातों से अपनी, बातों में ही तुझे पाने की हर रोज़ फरियाद करता हूँ। मैं अक्सर अकेले तन्हा सा खुद से ही बात करता हूँ। मुसलसल बस मैं एक सवाल का जवाब तलाशता हूँ,
कहीं तो लिखा होगा तूने वो हिसाब तलाशता हूँ इस सारे जहान में फ़कत एक चेहरा, तलाशता हूँ इस सारे जहान में फ़कत एक चेहरा, जिसमें तू मिलने आती थी वो ख्वाब तलाशता हूँ। पर तू क्या तेरा नामो निशान तक नहीं दिखता, पहले तो इतना था आज परेशान तक नहीं दिखता। पर तू क्या तेरा नामो निशान तक नहीं दिखता, पहले तो इतना था आज परेशान तक नहीं दिखता। इतनी नादानी न जाने कैसे हुई तुझसे, मुझे तो तू इतना नादान तक नहीं दिखता। बड़ी ही बदसलूकी आजकल सभी के साथ करता हूँ, मैं अक्सर अकेले तन्हा सा तुझसे ही बात करता हूँ। तो क्या वो इश्क था? क्योंकि कभी जो नज़रें मेरा रास्ता देखा करती थी, मुझे ही देखकर जीती मरती थी, आज वही नज़रें किसी और की नज़रों में देखकर प्यार का इजहार कर रही हैं। तो क्या वो इश्क था? क्योंकि कभी जो जिस्म मेरी बाहों में आने को तरसता था, मेरे ज़रा से डांट देने पर उसकी आंखों से बादल सा बरसता था, आज वही जिस्म किसी और की बाहों में है और आज भी मैं उसे भूला नहीं हूँ, क्योंकि आज भी वो चेहरा मेरी निगाहों में है। तो क्या वो इश्क था? क्योंकि कभी तुम मुझ में अपनी बाहें डालकर मेरी बाइक की पिछली सीट पर बैठा करती थी, मेरे कंधे पर तुम्हारा सर होता था और तेज़ हवाएं तुम्हारी जुल्फ़ों को छूकर गुजरती थी, पर न जाने क्यों आज हवाओं की बजाय तुमने अपना रुख मोड़ लिया। तो क्या वो इश्क था? क्योंकि कभी जो आवाज़ मुझे जगाने, हंसाने और मनाने के लिए निकलती थी, हाँ मुझे ये भी याद है कि तुम ही मुझे मनाती थी चाहे मेरी गलती थी, आज वही आवाज़ किसी और को सताने के लिए निकलती है। तो क्या वो इश्क था? क्योंकि कभी जिन पलकों का सवेरा तब तक नहीं होता था जब तक वो हमारा दीदार न करती थी, कहीं उसकी ज़रा सी नादानियों से तंग आकर मैं उसे छोड़ ना दूँ, इस बात को लेकर हर पल डरती थी। आज उसकी हर सुबह की वजह सूरज की कुछ किरणें और किसी और शख्स का चेहरा बन गया है। क्या वो इश्क था? तेरे ऑनलाइन होने पर भी, तेरे जवाब ना देने पर ये समझ कि मैं पल पल मर रहा था, कहीं तो किसी और की तो नहीं होने जा रही थी, इस बात को लेकर हर पल डर रहा था। आंखें आंसू बहा रही थी और मैं दिल को बहलाने का काम कर रहा था, ये इश्क ही तो था। अब दिल महफिलों से डरने लग गया है, आंखें किसी और से मिलने से पहले पीछे हटती हैं। अब दिल महफिलों से डरने लग गया है, आंखें किसी और से मिलने से पहले ही पीछे हटती हैं। खुदा तुझे भी एक दिन ऐसा दिखाए, क्योंकि तुझे भी तो पता चले कि भीगे हुए तकिए पर रात कैसे कटती है, कैसे छुप छुप कर रोया जाता है, कैसे पलकों के साथ साथ हाथों को भी भिगोया जाता है। तुझसे इतना प्यार करते हुए भी तुझे तड़पाने के बारे में सोचकर आंखें भर तो आती हैं, लेकिन मैं भी क्या करूं, जहाँ इतनी मोहब्बत होती है वहाँ हद से ज़्यादा नफरत हो ही जाती है। मेरी किस्मत में तेरा प्यार ना सही, मैं तेरे दिए हुए दर्द के साथ भी अपनी ज़िंदगी गुजार सकता। ये पर्वत, ये वादियाँ, ये आसमान कभी सुन लेंगे तेरे नाम को, मैं इतनी जोर और धीरे धीरे खत्म कर दूंगा हंसना, बोलना और खुद को भी। इस तरह तू सोच भी नहीं सकती, मैं उस